हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं वाटर लिली का पौधा हैवी फ्लावरिंग के लिए फिर से तैयार है। मैंने इस सीज़न इस पे 4-5 बार फ्लावरिंग ले ली है। फ्लावरिंग के बाद जब भी फ्लावर डल हो तो आप करें इसमें छोटा सा काम, इसकी 1-1 इंच छोड़कर सारी प्रूनिंग कर दें और फिर से रेडी है ये फ्लावरिंग के लिए। मैंने 3 दिन पहले इसको कट किया था और फिर से देख रहे हो आप कितने सारे फ्लावर्स बने हुए हैं। इसी तरह आप भी ले सकते हो फ्लावरिंग।